ये टायरिन है, 2 ररीन है, 2 नीली कार है ब्लू वाली, ये रनीन है, 2 टायरिन है। ऐसी जो देते थे ये बाहर चाहिए हमारी नहीं है। ये तो भी ये बात चेक करते हैं तो मैं बताते हैं। आते हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। आप तब तक प्यार होता रहे, रिपेयरिंग की नई नई वीडियो आती रहेगी ऐसी। जो गाइस हमने जोड़ दिया, दे दो लाइट दिखाते हैं थोड़े। 3 बोर्ड में 3 बोर्ड ला दिया, दे दो 3 बोर्ड ला दिया है। लाइट जल ली ना, बना रही है, यही देते थे। लेता बन रही, हाँ बन रही, इतनी लेते हैं जो कोई दिक्कत तो नहीं है। चेक कर रहे हैं तुम्हें। अब दूसरे में देते हैं तुम्हें, दूसरे में दिखाते हैं। हेलो गाइस,